हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ट्रांसमिशन लाइन में जो हमिंग साउंड आता है उसका क्या रीज़न होता है। जो हमिंग साउंड होता है इसको बजिंग साउंड और हिसिंग साउंड भी कहा जाता है। अब जो हमिंग साउंड आने का रीज़न होता है वो होता है कोरोना डिस्चार्ज। कोरोना डिस्चार्ज जो फिनोमिना होता है इसमें हमें तीन चीज़ें देखने को मिलती हैं ट्रांसमिशन लाइन में। पहली है वॉयलेट ग्लो। वॉयलेट ग्लो का मतलब होता है कि ट्रांसमिशन लाइन में कुछ ऐसा बैंगनी कलर का आपको देखने को मिलेगा। दूसरा है हमिंग साउंड या हिसिंग साउंड और तीसरा है ओजोन गैस। जो ओजोन गैस है कोरोना डिस्चार्ज के टाइम पे वो प्रोड्यूस होती है। अब कोरोना डिस्चार्ज होता क्या है या कोरोना इफेक्ट होता क्या है। कोरोना डिस्चार्ज और कोरोना इफेक्ट एक ही बात है। कोरोना डिस्चार्ज का मतलब होता है जब हमारे एसटी लाइन के कंडक्टर में वोल्टेज फ्लो हो रही होती है तो उसकी वजह से हमारी जो एयर सराउंडिंग्स होती है वो आयोनाइज हो जाती है। आयोनाइज होने का मतलब है कि वो जो सराउंडिंग होती है वो कंडक्टिव हो जाती है। जैसे कि हमें पता है कि जो हमारी एयर होती है ये नॉन कंडक्टिंग होती है, मगर हर नॉन कंडक्टिंग मटेरियल का एक डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है। अब जो एयर है उसका डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है 30 kV पर सेंटीमीटर। 30 kV पर सेंटीमीटर का मतलब है कि अगर हमारे कंडक्टर में से 30 kV या उससे ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो उस हिसाब से हमारा 1 सेंटीमीटर या उससे ज़्यादा हमारा डिस्टेंस कंडक्टिव हो जाएगा। मतलब 3 kV पे हमारा 1 mm डिस्टेंस कंडक्टिव हो जाएगा। तो इसी तरह से हमारी जो एयर है वो आयोनाइज हो जाती है और उसकी वजह से हमें हिसिंग साउंड सुनाई देता है। अभी जो हिसिंग साउंड है ये आपको रेनी सीजन में ज़्यादा सुनाई देता है क्योंकि उस टाइम पे जो हमारी एयर है वो ज़्यादा कंडक्टिव हो जाती है और जो हमारी आयोनाइजेशन है वो ज़्यादा होती है। और यही रीज़न है कि हमारी हिसिंग नॉइज ज़्यादा होती है। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं कि जब हमारी एयर आयोनाइज हुई तो वहां पे हमें वॉयलेट कलर का एक ग्लो देखने को मिल रहा है और हिसिंग साउंड आ रहा है। कोरोना इफेक्ट के कुछ एडवांटेजेस होते हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस होते हैं। अगर आप चाहते हैं हम उसके बारे में और डिस्कस करें तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसके बारे में भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। आई होप आज की इस वीडियो से आपको क्लियर हुआ होगा कि कोरोना इफेक्ट क्या होता है और कोरोना इफेक्ट में क्या क्या चीज़ें होती हैं। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।